हेलो टू ऑल नेगोशिएंस। एक और बहुत ही बढ़िया बेहतरीन पैकिंग के साथ में बेहतरीन क्वालिटी का प्रोडक्ट हम सब के लिए रेडी कराए नेगोशिया ने, जो है कफ सिरप। जिसको भी सूखी खांसी या गीली खांसी हो रही है उनके लिए बिल्कुल ब्रांड न्यू कफ सिरप 200 ml में रेडी है। और सबसे बड़ी ख़ास बात है कि ये विथ हनी है और अल्कोहल फ्री है, यानी इसको पीने के बाद किसी प्रकार की कोई नींद या चक्कर नहीं आएंगे। सबसे बढ़िया बात, बेहतरीन क्वालिटी के साथ है, हर्बल एक्सट्रैक्ट है। और उससे भी सबसे बढ़िया बात है ये शुगर फ्री है, यानी डायबिटिक लोग भी इसको पी सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत पैकिंग है। डोजेस के लिए 5 से 10 साल के बच्चे को भी ये दिया जा सकता है, 11 से 18 साल के बच्चे को भी दिया जा सकता है, और 18 से अबव जितने भी लोग हैं उन सबको भी ये प्रोडक्ट दिया जा सकता है। अंदर की बोतल एक बार हम लोग खोल के देखते हैं। ये देखिए बहुत ही सुंदर लेबल। तो आपके पास प्रोडक्ट बिल्कुल रेडी है। जल्दी से जल्दी इसकी बिलिंग स्टार्ट करिए। थैंक यू।